झारखंड की राजधानी रांची में आज कांग्रेस भवन में भीड़ है, लेकिन हर कोई खामोश है। पैर रखने की जगह नहीं है, लेकिन सबकी आंखें नम और होठ बंद। आज आसमान भी रो रहा है। आज धरती का बेटा, कांग्रेस का लाल, लोगों का नेता और कांग्रेस की विरासत सबको अलविदा कहकर हमेशा हमेशा के लिए प्रभु की चरण में चला गया। नाम ददई दुबे, जिसने अपनी प्रखरता, मुखरता और लड़ने की कला को अपनी पहचान बनाया। किसी का विरोध करने से पहले कभी नाम और पद नहीं देखा। विश्रामपुर विधानसभा से 4 बार विधायक रहे, धनबाद के सांसद रहे और मजदूरों की आवाज रहे इंटक के राष्ट्रीय अध्यक्ष। उनसे बहुत भावात्मक रूप से जुड़े हुए थे, बहुत आत्मीय तौर पर उनका जुड़ाव था। मैं ही नहीं, मेरे पेरेंट्स के लिए भी वो एक गार्जियन के तरह थे और बराबर उनका घर पे भी आना जाना था। तो आज राज्य ने मुझे लगता है एक ऐसा नेता खोया है जो सभी समाज वर्ग की आवाज़ बहुत ताकत से उठाते थे और मज़दूरों के लिए जो उन्होंने किया है, मुझे लगता है वो झारखंड के मज़दूर हों, पूरे देश के मज़दूर जो इंटक के माध्यम से उनसे जुड़े हुए थे, उनके लिए इस क्षति की कोई पूर्ति नहीं हो सकती है। हम लोगों की पूरी संवेदना उनके परिवार के साथ है और हम लोग सभी कांग्रेस परिवार के लोग उनको मान सम्मान के साथ विदाई देने के लिए उपस्थित हुए। आदरणीय ददई दुबे जी से हमारी अंतिम मुलाकात शायद झारखंड से हम ही होंगे या वो बहुत मुझे चाहते होंगे, इस वजह से मेरी हो पाई। धनबाद, बोकारो, समस्त झारखंड क्या युवक के तौर पे देखे जाते थे, बेबाक तरीके से बात करते थे, हर आदमी के लिए लड़ने के लिए तैयार रहते थे, कभी किसी से डरे नहीं। जब जहाँ ज़रूरत पड़ी उन्होंने सब कुछ खो करके भी आम आदमी की आवाज़ को बुलंद किया। हम समझते हैं हमारे लिए अपूर्णीय क्षति है। इस युग का जो मजदूर आंदोलन का एक मसीहा था, उनका अंत हो गया। राजनीति में ददई दुबे ने कभी अपना नफा नुकसान नहीं देखा तो सिर्फ किसी के हक और उसे किसी भी कीमत पर दिलाने का जुनून। चंद्रशेखर दुबे को लोग प्यार से ददई दुबे ही कहते थे। राजनीतिक जीवन की शुरुआत मुखिया से की, मुखिया से मंत्री तक का सफर तय किया। अपने कड़े तेवर और बेधड़क बोलने की अंदाज से कई बार उन्हें राजनीतिक और व्यक्तिगत नुकसान भी उठाना पड़ा, लेकिन कभी नुकसान की परवाह नहीं की। देखिए, ददई दुबे जी हमारे अभिभावक थे और जब मैं पहली बार चुनाव लड़ा तो मेरी टिकट दिलाने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका रही। मेरे पिताजी के साथ तो लगातार एक साथ एक घर में रहते थे हम लोग, मतलब बेटा से भी ज़्यादा मुझे मानते थे। और जब ये घटना कल मालूम चला कि वो नहीं रहे तो निश्चित तौर पर बहुत दुखदायी खबर मुझे मिला है। और मैं कह सकता हूँ कि झारखंड के लिए बहुत बड़ी क्षति है। उनकी तरह मिलनसार नेता मैंने देखा नहीं आज तक। एक सम्मानित नेता थे वो, गरीबों के मसीहा थे, मजदूरों के मसीहा थे। और जब वो पहली बार सांसद बने तो मैं, फुरकान साहब भी सांसद बने थे, तो पार्लियामेंट जब हम लोग गए पहली बार तो जिस अंदाज में उनका प्रवेश हुआ तो मैडम श्रीमती सोनिया गांधी जी ने उनको बुलाकर वहीं पूछा कि क्या है नहीं। तो हमें लगता है कि उनका कमी जो है हम लोग भरपाई नहीं कर पाएंगे। और आज मैं भी काफ़ी मर्माहत हूँ, कांग्रेस पार्टी मर्माहत है और मेरे वालिद साहब फुरकान साहब जो रात से ही सदमे में हैं, वो कुछ खाए भी नहीं। आज पूरे झारखंड में शोक की लहर है। मुख्यमंत्री से लेकर नेता प्रतिपक्ष और हर नेता आज दुख प्रकट कर रहे हैं। कांग्रेस ने जो खोया उसकी भरपाई तो कोई नहीं कर सकता। अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें दिल्ली के गंगाराम अस्पताल में ली। अब ये पार्थिव शरीर कांग्रेस भवन से उनके पैतृक गांव गढ़वा जाएगा। चौका में अंतिम संस्कार होगा। लगातार संगठन के सभी लोगों का उनसे बहुत एक गहरा जुड़ाव था, तो निश्चित रूप से हमारे लिए तो ये एक बड़ा नुकसान छोड़ गए हैं वो, जिनका जगह तो कभी भरा नहीं जा सकता है। उन्होंने जो संघर्ष किया है, उनका जो लड़ाई रहा है, वो सब चीज़ें हमें नहीं लगता है कि हम या कोई भी नव नेता उसको
दोबारा से जी पाएगा। वो कुछ अलग ही दौर थे, अलग ही संघर्ष थे, तो मगर निश्चित रूप से उनके सिद्धांतों से भी हम सभी लोगों को सीख लेने की आवश्यकता है। और हम सब लोग एक ही मिट्टी के पलामू पे रहे, तो उनका जीवन बहुत ही बचपन से लेकर के एक आम गांव का नौजवान की हैसियत से वो है और मजदूर आंदोलन में देश के नंबर 1 नेता रहे इंटर के। इतना ही नहीं, बिहार में विधानसभा के सदस्य रहे, झारखंड में रहे, मंत्री रहे, लोकसभा के सदस्य रहे और एक व्यापक व्यक्तित्व के चंद्रशेखर दुबे जी मालिक थे। झारखंड के लिए या बिहार के लिए भी आज के दिन में उनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं रहा। झारखंड में तो कोई ही नहीं रहा। आखिरी दिन तक हम लोग साथ रहे और आखिरी दिन तक उन्होंने भी मजदूर और संगठन और पार्टी के लिए समर्पित व्यक्तित्व रहे हैं। चंद्रशेखर दुबे पलामू से लेकर के झारखंड की एक अद्भुत क्षति हुई है। हम लोगों की जोड़ी थी। मैं ही कह सकता हूँ कि ये व्यक्ति मिट्टी से उठ करके आज यहाँ तक पहुँचे हैं। हर के दिल में बसने वाले मासूम चेहरा था उनका, भीतर से दिल का, और ऊपर से बहुत ही दबंग नेता कहे जाते थे, लेकिन भीतर से अगर पूछिए, दुलार के पूछिए, तो जो चाहिए वो करा दे, ऐसा व्यक्तित्व के बाद। विश्रामपुर में शोक की लहर है और हर तरफ मातमी सन्नाटा। भले ही वो शारीरिक रूप से अब लोगों के बीच नहीं रहे, लेकिन वर्षों तक झारखंड के लोगों के दिलों में जिंदा रहेंगे। पलामू प्रमंडल की राजनीति में आज एक युग का अंत हो गया। इस श्रद्धांजलि सभा में उन्हें चाचा, बड़े भैया और दोस्त कहने वाला हर कोई आया है, क्योंकि उन्हें पता है कि आज उन्होंने क्या खो दिया। हर कोई भगवान से आज यही गुहार लगा रहा है कि ईश्वर दिवंगत आत्मा को अपनी चरण में शरण दे। अपनी पहचान बनाए, और जिस तरीके से उन्होंने पहचान बनाया, खुद के संघर्ष पर, खुद के दम पर एक अपना नाम उन्होंने कमाया था, जिससे कांग्रेस पार्टी और जो मजदूर वर्ग है उसको बहुत फ़ायदा पहुंचा था। आज हम लोग ने उन्हें खोया है। मैं परिवार के साथ संवेदना व्यक्त करता हूं, और निश्चित तौर पर आने वाले समय में ददई दुबे जी का ऑल्टरनेटिव दूर दूर तक नहीं दिखाई देता। कैसे तबीयत उनकी बिगड़ी थी और क्या कुछ हुआ? देखिए, बाबा को पहले ही से बहुत सारे हेल्थ इश्यूज थे, और निश्चित तौर पर जिस एज में वो थे, परिवार के लोगों ने भरपूर कोशिश किया, लेकिन जब जिसका लिखा रहता है उसे हम रोक नहीं सकते। अनूप जी, आपकी यादों में ददई दुबे जी कैसे नजर आते हैं, और कोयलांचल क्षेत्र जो है उसमें जो मजदूरों की आवाज़ है और उसे वो जो सुनीता आई है उसको आप कैसे देखते हैं? कि मैंने फिर बोला आपको, मैं बोला कि मेरे पिता के साथ उन्होंने और मेरे पिता ने उनके साथ मिलकर इंटक को मजबूत करने का काम किया। निश्चित तौर पर जब वो लोकसभा लड़ने आए सबसे पहले, तो राजेंद्र बाबू ने खुद आगे बढ़ चढ़कर उनका प्रचार किया, और बाबा खुद बोलते थे कि मेरे स्टार प्रचारक राजेंद्र बाबू। वो हमारे गार्जियन जैसे थे। अक्सर हमारे घर आया करते थे। काफ़ी सालों से हम लोग मिलते रहे हैं। मेरे ससुर जी राजेंद्र बाबू जब बीमार थे तो वो आते थे देखने, दिल्ली तक आए थे उनको देखने के लिए। तो हमारा पारिवारिक रिश्ता था। जब वो मंत्री थे तब भी आते थे। जहां 27 वर्षों के सफर में 17,000 से भी अधिक छात्रों ने डॉक्टर एवं इंजीनियर बनकर भरे सफलता की ऊंची उड़ान। जहां साधारण छात्र भी झारखंड टॉपर्स बनकर बना रहे इतिहास। दूरदर्शी शिक्षाविद श्री विपिन सिंह के मार्गदर्शन में मेडिकल एवं इंजीनियरिंग के लाखों छात्रों के लिए आशा की किरण के रूप में गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट।
बायोम सिर्फ मेडिकल प्रिपरेशन का संस्थान। बायोम से लगातार दूसरी बार नीट यूजी में 700 मार्क्स पार। 10th पास स्टूडेंट्स के लिए फाउंडेशन कोर्स, 11th पास स्टूडेंट्स के लिए फ्रेशर कोर्स और 12th पास स्टूडेंट्स के लिए टारगेट कोर्स 17 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। कॉल 7360066190 और विजिट बायोम सर्कुलर रोड नियर वुमेन्स कॉलेज एंड हिनू रांची। सरकारी परीक्षा की तैयारी का सबसे भरोसेमंद नाम NIBM। अच्छा कोचिंग ढूंढ रहे थे तो फिर गूगल में ही बताया कि यहाँ का रेटिंग भी बहुत अच्छा था। पुरुलिया से आए हैं यहाँ पर कोचिंग करने के लिए। NIBM के बारे में मेरे एक भैया हैं जो पिछले साल ही बैंकिंग यहीं से प्रिपरेशन किए और इस बार IBPS PO में सिलेक्शन लिए। मेरा अभी फाइनल सिलेक्शन हुआ है RRB PO में, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक में। मेरा फाइनल सिलेक्शन RRB PO में हुआ है। IBM, thefollowup.in. Like, share and subscribe. www.thefollowup.in